दोस्तों ये गाड़ी हुंडई की ओरा गाड़ी है। इस गाड़ी में मिसिंग की प्रॉब्लम है, गाड़ी जर्क करती है और इसमें समटाइम इंजन चेक लाइट भी आती है। तो प्रॉब्लम देखते हैं हम लोग क्या मिलेगी इस गाड़ी में। दोस्तों मिसिंग चेक करने के लिए या मिसफायरिंग चेक करने के लिए सबसे पहले मुझे ये कंफर्म होना चाहिए कि मेरी गाड़ी में मिसिंग है किस पे, सीएनजी पे या पेट्रोल पे। अभी ये गाड़ी सीएनजी पे मैंने कन्वर्ट कर दी है, बट कोई भी मिसफायरिंग नहीं शो कर रही है। कोई भी गाड़ी मतलब कि आप कहें तो ये कहीं से वाइब्रेशन नहीं फील कर रहा है। अब मैं इसको पेट्रोल पे करता हूँ, गाड़ी को पेट्रोल पे करने के बाद मुझे फील हो रहा है कि ये गाड़ी जर्क ले रही है आइडल पे। अब मैं क्या करता हूँ, मैं अपना डीडीएस लगाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि चेक कैसे करना है। तो 3 नंबर में मिसफायरिंग काउंट बढ़ रहे हैं पेट्रोल में दिक्कत है। इसका मतलब फ्यूल कहीं ना कहीं इस गाड़ी में कम जा रहा है या जल नहीं रहा। अभी हम डायग्नोस करेंगे। दोस्तों फ्यूल के बारे में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर मेरा प्लग या हाई टेंशन केबल या इग्निशन कॉइल वो ख़राब होगी तो गैस पर भी मिसिंग करेगी, साथ ही साथ पेट्रोल पे भी करेगी। लेकिन आपने देखा कि इस गाड़ी में सीएनजी पे कुछ भी मिसिंग नहीं है। इसका मतलब कि जो करंट है वो प्रॉपर आ रहा है। फ्यूल का इशू है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, 3 नंबर का इंजेक्टर चेक करूँगा आपके सामने और क्या मिलेगा वो देखते हैं। सीएनजी गाड़ी में काम करने से पहले नेगेटिव केबल ज़रूर खोलें क्योंकि इससे सेफ्टी के लिए बहुत अच्छा है ये हमारा। पीछे से सिलेंडर को हमेशा बंद करें, उसके बाद ही अदर फिटिंग खोलें ताकि कोई भी शॉर्ट सर्किट या भी कोई भी दुर्घटना ना हो। उसके बाद हम लोग 1 बाय 1 खोल रहे हैं इंजेक्टर को, क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, इसके कारण मैंने थोड़ा सा इसको फास्ट कर दिया है। इसमें 3 नंबर में मिसफायरिंग आ रही थी। हम चाहें तो इसको यहाँ पे लगा के वापस फिटिंग करके ये कंफर्म कर सकते हैं कि प्रॉब्लम ये यहाँ पर 2 नंबर में आई या नहीं आई। लेकिन मैं आपको इसको प्रॉपर मशीन में लगा के बताऊँगा कि क्या दिक्कत है इसके अंदर। आप देख रहे होंगे कि जो 2 नंबर वाला इंजेक्टर है वो 3 नंबर वाला इंजेक्टर जो है ये कम काम कर रहा है औरों के मुकाबले। मशीन भी बोल रही है चेक, यहाँ पे स्प्रे और यहाँ पे स्प्रे, यहाँ पे स्प्रे, उनमें से ये स्प्रे कम है। तो इसका मतलब 3 नंबर जो हमारा इंजेक्टर है ये फेलियर है। दोस्तों आपने देखा कि गाड़ी में 3 नंबर सिलेंडर मिसफायरिंग कर रहा था, इंजेक्टर फेलियर निकला है इस गाड़ी के अंदर। अगर कोई भी गाड़ी सीएनजी से रिलेटेड कोई भी इशू होता है तो मुझे कमेंट कीजिए ताकि मैं आपको उस कमेंट के थ्रू बता सकूं प्रॉब्लम क्या है आपकी गाड़ी में और जल्दी ही डायग्नोस आप कर पाएँ। प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। थैंक यू सो मच।